मतलब कब किसकी किस्मत खुल जाए किसी को पता नहीं। ये पंजाब का एक ट्रैक्टर है। 105 सालों से पंजाब के एक घर में बंद खड़ा था, बट महाशिवरात्रि के दिन इस ट्रैक्टर के मालिक ने ये ट्रैक्टर का वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड कर दिया और वो वीडियो रातों रात वायरल हो गई। लोगों ने उसका काफी ज्यादा मजाक उड़ाया कि ये कबाड़ को अब कौन ही लेगा, इस कबाड़ी को जाकर कबाड़ खाना में जाकर बेच। बट ये वीडियो कैलिफोर्निया तक पहुंच गई। वहाँ के एक म्यूजियम के मालिक ने इस ट्रैक्टर को 1.25 करोड़ में खरीदने के लिए तैयार हो गए, क्योंकि अब तक का ये ट्रैक्टर दुनिया में एक ही बचा है और ये 1921 का इकलौता ट्रैक्टर है। इसलिए हर पुरानी चीज बेकार होने होती है। ऐसी और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब एंड फॉलो जरूर।